अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व हाज़रीन, क्या हाल है। उम्मीद करते हैं आप होंगे ठीक। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज तुहानू विखावांगे गंदम निकलती पई साड़ी मशीन असां ला ली है जी। अज चाय लेके आ रहे हैं जनाब घर से। इतनी गर्मी में सूरज जो है वो सर पे है। तो प्लीज़ चैनल नू सबसक्राइब कर लो तो घंटी जी नू दबा दो ताकि जो भी साड़ी आने वाली वीडियो तुहाडे तक पहुँच सके। तो आओ वीडियो होनी शुरू करिए, एवं लेट ना करिए। तो बाजे आओ जी। ये हम पहुँच चुके हैं, तकरीबन ख़त्म होने वाली है। ये 6 भरियाँ इधर पड़ी हैं, कुछ 4-5 उधर पड़ी हैं। ये देख लें। ये हम लेके आ गए थे घर। अब इसको सेव कर रहे हैं। ये रख दे उधर। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जो भी हमारे आने वाली वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच सके।
ਅਤਲਾ ਮੈਂ ਅਤਲਾ ਇਹ ਦੋ ਪਾਣ